हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ कमलदीप फ्रॉम कैंप स्टडी 95। कैंप स्टडी 95 में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं एवरेज का जो पार्ट 2 है। जिन लोगों ने प्रीवियस पार्ट नहीं देखा, कृपया वो देख लें। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स सर्कल के साथ भी शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का एवरेज का पार्ट 2। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन है द एवरेज ऑफ 5 कंसेक्यूटिव नंबर इज़ 20, द लार्जेस्ट ऑफ दीज नंबर इज़। ठीक है जी। वो पूछ रहा है, जैसे हमारे पास मैंने कंसेक्यूटिव नंबर कौन से होते हैं, जैसे 1 2 3 4 5। ठीक है जी, लास्ट वीडियो में मैंने बताया रखा है। तो वो कहता है कि जो कंसेक्यूटिव नंबर होते हैं, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि सपोज यहाँ पर 1 2 3 कंसेक्यूटिव नंबर है तो इनका एवरेज हमेशा मिडल वाला होता है। ठीक है जी। अब ये कह रहे हैं कि 7 जो कंसेक्यूटिव नंबर है उनका एवरेज 20 है। इट मीन्स मैं अगर यहाँ पर 7 वैल्यू लूँ, 1 2 3 4 5 6 7, तो 3 इधर से निकल जाएगा, 3 इधर से निकल जाएगा। ये 20 जो मिडल वाला है ये एवरेज है इसका। ठीक है जी। तो जो मिडल वाला होता है वो एवरेज होता है। तो अब कंसेक्यूटिव नंबर क्या होंगे, 20 के बाद 21 ही होएगा, फिर 22 होएगा, फिर 23 होएगा, यहाँ पर 19 होएगा, यहाँ 18 होएगा, यहाँ 17 होएगा। वो पूछ रहा है लार्जेस्ट ऑफ दीज नंबर इज, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। तो सबसे बड़ा नंबर है हमारे पास 23। दोबारा से बता देता हूँ, जो भी कंसेक्यूटिव नंबर का एवरेज होता है वो मिडिल वाली वैल्यू होती है। जैसे ये 7 नंबर थे तो उन्होंने 7 नंबर बोला था, 1 2 3 4 5 6 7, 3 इधर से निकल गए, 3 इधर से, तो मिडिल वाला ही एवरेज होता है। तो कंसेक्यूटिव नंबर में ऑर्डर वाइज चलता है। 20 के बाद 21 आएगा, 20 22 आएगा, 23 आएगा, 20 से यहाँ पर 17 18 19 20, तो मिडिल वाला हमारे पास जो उसने पूछा है सबसे लार्जेस्ट नंबर कौन सा है, सबसे बड़ा नंबर इन सातों में से 27 है, सॉरी 23 है। तो 23 हमारे पास आंसर आ गया। ऐसे ही सेम क्वेश्चन जैसे एक और है क्वेश्चन, जैसे सपोज ए बी सी डी आर द 4 कंसेक्यूटिव इवन नंबर। देखिए वहाँ पर 7 नंबर दे रखा था, यहाँ पर इवन नंबर है। इवन नंबर में मैंने आपको बता रखा था, जैसे सपोज 1 2 3 4। तो इवन नंबर में क्या होता है कि 2 इधर से निकल जाए, 2, लेकिन जो एवरेज होता है, जो यहाँ पर 2 + 3 डिवाइड बाई 2 होता है, तो ये होता है ढाई। तो इसका एवरेज होता है ढाई। ठीक है जी। इवन नंबर में क्या है, जैसे इसका एवरेज है चारों नंबर का ढाई, तो जो इवन नंबर में कंसेक्यूटिव नंबर में जो मिडल वाली 2 वैल्यूज होती हैं उनका सम डिवाइड बाय 2 वो उसका एवरेज होता है। तो इस क्वेश्चन में हमें एवरेज दे रखा है। वो कहता है कि ए बी सी डी आर द 4 कंसेक्यूटिव इवन नंबर रेस्पेक्टिवली, देयर एवरेज इज 65। सपोज यहाँ पर 1 2 3 4, तो 65, जैसे ये मैंने ढाई लिखा तो यहाँ पर उसने 65 दे रखा है। और इवन नंबर है तो सारे इसका मतलब इवन नंबर कैसे होंगे, यहाँ 66 होएगा, फिर 68 होएगा, 67 क्योंकि ऑड नंबर होता है, फिर 68 होएगा, 66 से कम 64, फिर 62। तो ये आप देखोगे इन दोनों को प्लस करोगे तो डिवाइड बाई 2 करोगे तो हमारे पास 65 आ जाएगा। तो जब भी इवन नंबर हो वो एवरेज आपने यहाँ लिख के उसके इवन नंबर आगे लिख देने हैं और ऑर्डर वाइज इसको बनाना है। जैसे 62 इवन नंबर, उसके बाद 64 इवन नंबर आता है, फिर 66 आता है, फिर 68। और वो पूछ रहा है व्हाट इज द प्रोडक्ट ऑफ ए एंड डी। अब ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो ए हो गया हमारे पास 62 और मल्टीप्लाई 68। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास जो आंसर निकल के आएगा वो आएगा 4216। आप मल्टीप्लाई कर लीजिए इसको। ठीक है जी। तो हमारे पास आंसर है 4216। अब ये क्वेश्चन देखिए, एवरेज मार्क्स ऑफ अ स्टूडेंट इन 4 सब्जेक्ट इज 75। देखिए एवरेज क्या होती है, सम ऑफ आइटम्स डिवाइड बाय नंबर ऑफ आइटम्स। ठीक है जी। अगर ये सम ऑफ आइटम्स मैं इधर ही रहने दूं तो यहाँ सम ऑफ आइटम्स बराबर हो जाएगा एवरेज मल्टीप्लाई नंबर ऑफ आइटम्स। इसका मतलब होता है जैसे सपोज एक के पास 1 टॉफी है, दूसरे के पास 2 टॉफी है, तीसरे के पास 3 टॉफी है, तो सभी के पास टोटल तो 6 टॉफीज है ना। तो वो जो टोटल हम निकालते हैं वो सम निकालते हैं। ठीक है जी। अब यहाँ पर सम ऑफ द आइटम्स देखिए, वो कहता है कि मार्क्स जो है स्टूडेंट के 4 सब्जेक्ट में 75 है, एवरेज जो है एवरेज 75 है। तो यहाँ पर देखिए एवरेज है 75, टोटल नंबर ऑफ आइटम्स, नंबर ऑफ सब्जेक्ट यहाँ पर कितने हैं 4। तो ये मेरे पास सम ऑफ आइटम्स आ जाएगा। ठीक है जी। तो ये हमारे पास आ जाएगा, सम आ जाएगा इनका 4 से ये करेंगे 300। ठीक है जी। अब वो कहता है इफ़ द स्टूडेंट ऑब्टेन्ड 80 मार्क्स इन द 5th सब्जेक्ट। जो ये तो हो गया 4 सब्जेक्ट के नंबर,
ठीक है जी 300। अब जो फिफ्थ सब्जेक्ट था, फिफ्थ सब्जेक्ट, उसमें उसने मार्क्स लिए 80, तो टोटल हमारे पास मार्क्स हो गए 380। ये कितने जनों के मार्क्स हैं? ये है 5 सब्जेक्ट के। तो वो पूछता है बताइए फिर न्यू एवरेज क्या होगी। 380 टोटल मार्क्स आ गए। टोटल कितने सब्जेक्ट हो गए अभी? 5, तो 5 से डिवाइड कर देंगे। तो 5 से कर गए, 5 से 7 जाएगा 35 और 6, तो हमारे पास 76 हमारे पास आंसर आ जाएगा। क्या करा हमने? सम निकाल लिया पहले चारों का, उसमें जो और मार्क्स आए हैं वो भी ऐड कर दिए, तो इससे हमें टोटल सम पता लग गया। तो ये टोटल सम पता लग गया, डिवाइड बाय टोटल सब्जेक्ट कर देंगे तो न्यू एवरेज निकल के आ जाएगी। ये हमारे पास न्यू एवरेज है। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये क्वेश्चन देखिए, एवरेज एज ऑफ 30 स्टूडेंट्स इन अ क्लास इज 15। अब देखिए सम क्या होता है? एवरेज मल्टीप्लाई नंबर ऑफ आइटम्स। ठीक है जी, एवरेज दे रखा उसने 15, टोटल कितने दे रखे हैं? 30 स्टूडेंट्स। तो ये हमारे पास टोटल जो हमारे पास सम निकल के आता है 30 स्टूडेंट्स का, जब 30 स्टूडेंट्स की सभी की हमने एज ऐड करी तो 450 आता है। अब कहता है 6 स्टूडेंट्स ऑफ दिस क्लास हैव एवरेज एज ऑफ 16 ईयर। इसमें से 6 स्टूडेंट्स जो हैं ऐसे हैं जिनकी एवरेज एज 16 है। अब 6 स्टूडेंट का सम निकाल लेते हैं, 6 स्टूडेंट का सम निकाल लेते हैं। तो 6 स्टूडेंट का सम क्या होगा? उसकी एवरेज उसने 16 दे रखी है, टोटल स्टूडेंट है 6, तो आ गया 96। अब पूछता है द एवरेज एज ऑफ द रिमेनिंग 24 स्टूडेंट्स। ये हमारे पास टोटल 30 स्टूडेंट्स का सम था, ये 6 स्टूडेंट्स का सम था। तो 30 में से 6 स्टूडेंट्स का सम हम माइनस कर देते हैं, 450 माइनस 96 करेंगे तो ये हमारे पास आ गया 10 से 6 गए 4 और 14 से 9 गए 5 और 354 आया। अब 354 उस ये हमारे पास सम आया, लेकिन हमें निकालना क्या है? एवरेज। तो एवरेज कैसे निकालेंगे? अब ये टोटल कितने स्टूडेंट्स का है सम? ये है जो सम है ये 24 स्टूडेंट्स का है। तो डिवाइड कैसे कर देंगे? 24 से जो क्या आ जाएगा? एवरेज। अब जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास देखिए 354, ये भी चीज़ आप सीखने वाली। ठीक है जी, इसको ध्यान से देखिए, कई लोग यहाँ पर भी गलती करते हैं। जैसे 1 के पे गया तो यहाँ 114 आ गया, तो यहाँ 4 पे गया, यहाँ 96 18। अब देखिए ये क्या आया? यहाँ पर आया 18 डिवाइड बाय 24। ठीक है जी, ऐसे लिखते हैं हम इसको, जो हम डिवीज़न करते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पर 14 रिमाइंडर डिवाइड बाय, जिससे हम डिवाइजर है जो। अब इसको काट देंगे, 6 से 3 गया, 6 से 4 गया, ये हमारे पास आया 14 3/4। देखिए ये 3/4 जो है जो साल है। ठीक है जी, सॉरी 3/4 जो है ये ईयर्स है, हम इसको मंथ में कन्वर्ट करेंगे तो 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 4 3 12, तो हमारे पास ये 3/4 जो निकल के आता है ये तो 14 ईयर्स हो गया। जो 3/4 होते हैं वो अगर वैसे भी देखा जाए एक साल का 3/4 कितना होता है? एक साल का, एक साल में कितने मंथ होते हैं? 12, तो उसका 3/4 कितना होता है? तो होते हैं 9 मंथ्स। तो हमारे पास आंसर जो निकल के आया वो 14 ईयर्स 9 मंथ्स निकल के आया। अब फ्रेंड ये क्वेश्चन देखिए, कहता है एवरेज ऑफ 50 स्टूडेंट इज 38। अब 50 स्टूडेंट का सम पहले निकाल लेते हैं, क्योंकि एवरेज दे रखा है तो हम सम निकालते हैं हमेशा। एवरेज 38 मल्टीप्लाई टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, टोटल नंबर्स कितने हैं? 50। तो मैं इसको पहले मल्टीप्लाई 40 4 19, टोटल आ गया हमारे पास हम 1900। टोटल नंबर कितने आ गए? 1900। कहता इफ़ द नंबर 45 एंड 55 आर डिस्कार्डेड। डिस्कार्डेड का मतलब होता है कि आपने वो नंबर बीच में से निकाल दिए। कितने नंबर निकाले? 2 जनों के नंबर निकाले। अगर मैं 45 प्लस 55 को करता हूँ तो ये 100 आता है। तो वो कहते हैं 1900 में से ये 100 नंबर निकाल दिए। ठीक है जी, 2 नंबर निकाल दिए हमने, तो ये निकल के आता है हमारे पास 1800। अब एक चीज़ यहाँ पर देखने वाली है कि यहाँ पर 2 नंबर, टोटल नंबर थे 50 नंबरों में से हमने 2 नंबर निकाल दिए, तो हमारे पास बचे कितने? 48 नंबर। ये जो 1800 हमारे पास आता है, ठीक है जी, ये 48 नंबर का आता है सम, तो हम 48 से ही डिवाइड करेंगे। 48 से जब डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 3 पे गया 1.36 0 7 पे और 0.5, ये हमारे पास आएगा 37.5। तो ये हमारे पास आंसर आ गया। ठीक है फ्रेंड, क्योंकि हमारे पास 2 नंबर निकल गए थे 50 में से, तो हमारे पास टोटल नंबर आ गए थे 48। 48 का सम हमें दे रखा है
नंबर दे रखे हैं तो हम इजीली एवरेज निकालते हैं, एवरेज सम ऑफ द आइटम डिवाइड बाय नंबर ऑफ आइटम्स। अब ये सम देखिए फ्रेंड्स, वो कहता है कि एवरेज ऑफ 11 प्लेयर्स ऑफ अ क्रिकेट टीम इज इंक्रीज बाय 2 मंथ। जो क्रिकेट के 11 प्लेयर्स हैं उनका जो एज में 2 मंथ का इजाफा हो जाता है, इंक्रीज हो जाती है, व्हेन 2 ऑफ द देम एज्ड 18 ईयर्स एंड 20 ईयर्स आर रिप्लेस्ड बाय द न्यू 2 नंबर। वो कहता है कि उसमें से देखिए, जो समझने की बात है, 2 प्लेयर्स हैं जिनकी एक की एज 18 साल थी और दूसरे की 20 साल थी। ये दोनों हमने रिप्लेस करे हैं, इनकी जगह पे कोई एक्स एंड वाई आया सपोज। ऐसा करने से हर की एज में 2 मंथ इंक्रीज हो गए, 2 मंथ इंक्रीज हो गए। अब फ्रेंड्स एक चीज़ सोचने की बात है, अगर ये दोनों जाते हैं तो जो नए 2 प्लेयर्स आते हैं वो इतना तो लेके आएंगे प्लस सभी प्लेयर्स में जो 2 मंथ इंक्रीज हुए हैं उन्हीं की वजह से हुए हैं। ठीक है जी, ये जो एक्स वाई आए हैं हमारे पास, इनकी वजह से सबको 2-2 मंथ मिले हैं। तो हम क्या कहेंगे, जो नया प्लेयर है, ठीक है जी। अब देखिए, पहले हम देख लेते हैं कि वो जो टोटल जो एज इंक्रीज हुई है, वो देखते हैं पहले। एज कैसे इंक्रीज हुई है, एज जो इंक्रीज हुई है टोटल, ठीक है जी, उसकी उन दोनों के आने से टोटल जो इंक्रीज, देखिए वो जो ये जो 18 साल और 20 साल के 2 गए, जो नए आएंगे 18 साल और 20 साल तो उनमें होएगा, लेकिन 2 मंथ कितने बंदों को, 11 प्लेयर को भी दे के जा रहे हैं। मतलब जो 11 प्लेयर्स हैं हर बंदे की एज में 2 मंथ का इंक्रीज हो रहा है। ठीक है जी, 2 मंथ का इंक्रीज हो रहा है। जैसे मैंने आपको एवरेज में बताया था फ्रेंड्स कि 1 2 3 बंदों के पास, एक के पास 1 ट्रॉफी है, एक के पास 2 ट्रॉफी है, एक के पास 3 ट्रॉफी है। तो मैं ये मानता हूँ, सपोज मैंने ये बोल दिया कि एक बंदा, मान लीजिए यहाँ पर सपोज एक पर्सन और आ रहा है, अगर आप 1 2 3 की एवरेज निकालोगे तो 2 आएगा। मैं कहता हूँ एक पर्सन और आ रहा है यहाँ पर, जिसके कारण सभी की एज की जो एवरेज है वो क्या हो जाती है, वो 3 हो जाती है। इट मीन्स कोई बंदा आएगा जो इसको 1 दे के जाएगा और इसके पास भी 3 हो जाएंगे, इसको 2 दे के जाएंगे, इसके पास भी 3 हो जाएंगे। तो टोटल वो बंदा कितने लेके आ रहा है, वो बंदा अपने लिए तो 3 लेके आ रहा है, 2 + 3 इनके लिए आ रहा है। तो बंदा जो आ रहा है इसमें वो 6 लेके आ रहा है, 6 ट्रॉफीज लेके आ रहा है, क्योंकि 3 ट्रॉफी वो, क्योंकि एवरेज 3 रहनी चाहिए, तो 3 ट्रॉफी तो अपने पास रखेगा, 1 ट्रॉफी इसको देगा, 2 ट्रॉफी। तो एवरेज का मतलब होता है सभी को बराबर करना। तो ये जो बंदे 2 गए हैं, जो 2 नंबर इनकी जगह पे 2 पर्सन आए हैं एक्स एंड वाई, वो इतने तो लेके आए हैं प्लस 2 मंथ, जिसके मतलब हर की एज में 2 मंथ का इंक्रीज हुआ है। टोटल प्लेयर 11 है, 2 मंथ का इंक्रीज हुआ है। इट मीन्स अगर मैं इसको ऐड करूं, 18 ये 30 हो गया, प्लस ये 22 मंथ हो गए, 22 मंथ हो गए। 22 मंथ में से अगर मैं देखूं जो 12 मंथ है, ठीक है जी, 12 मंथ का 1 ईयर बन जाता है, 12 मंथ का 1 ईयर बन जाता है, 39 ईयर्स हो जाएंगे। तो बाकी बचे 10 मंथ, ठीक है जी। तो ये 39 मंथ एंड 10 मंथ्स टोटल जो एज इंक्रीज हुई है उन दोनों के आने से। अब पूछता क्या है, फाइंड द एवरेज एज ऑफ द न्यू प्लेयर्स। अब ये 39 जो ईयर्स एज 10 मंथ्स है, ये 2 दिन लेके आए हैं, तो डिवाइड कैसे कर देंगे, 2 से। तो इसका उन दोनों का वो पूछा है एवरेज ऑफ द 2 न्यू प्लेयर्स। तो देखिए जब मैं 19 को 2 से डिवाइड करूंगा तो एक तो आ जाएगा यहाँ पर 39 को 19 आ गया। जब 39 को 2 से करूंगा तो 19 आएगा, तो 1 बच जाएगा, तो 1 साल यहाँ पर बच गया। ठीक है फ्रेंड, जैसे आप 39 को 2 से तकसीम करेंगे तो 19 दूना 38 होता है, तो 1 साल यहाँ बच गया। तो 10 महीने यहाँ पर, 1 साल 10 महीने मतलब 22 महीने। ठीक है जी, 1 साल 10 महीने मतलब 22 महीने। अब उसको भी 2 से डिवाइड करना है, तो 22 मंथ को 2 से डिवाइड करोगे, ये तो 19 तो साल आ गए, 22 मंथ को 2 से डिवाइड करोगे तो 11 मंथ आ गए। ठीक है जी, जो एवरेज एज आएगी, जो नए 2 प्लेयर आ रहे हैं उनकी जो एवरेज एज है वो आ रही है 19 साल 11 महीने। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो, आज के लिए इतना ही, मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी क्वेश्चंस लेके आऊँगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने जो फ्रेंड सर्कल है उनके साथ भी शेयर ज़रूर कीजिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर चैनल। जय हिंद।